السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعه باحسان الى يوم الدين، اما بعد. محترم علماء الكرام، معزز بھائیو اور بہنوں، اس وقت ہم ربیع الاول کے مہینے میں ہیں. ربیع الاول کا مہینہ کئی اعتبار سے اہمیت رکھتا ہے. یہی وہ مہینہ ہے جس میں آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی. آپ کی تشریف آوری دنیا کے لیے نور ثابت ہوئی. آپ کی آمد کی برکت سے مختلف قسم کی تاریکیاں اور ظلمتیں چھٹی، چاہے وہ ایمان اور عقیدے کا مسئلہ ہو یا اعمال اور عبادات یا معاملات اور اخلاقیات. ہر جگہ پر آپ کی تشریف آوری کی برکت سے نور پھیلا، رحمت اور اجالا ہی اجالا محسوس ہونے لگا. اللہ تعالیٰ نے آپ کو تمام دنیا کے لیے رحمت بنا کر جو بھیجا، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، چاہے وہ عرب دنیا سے تعلق رکھنے والے ہوں یا غیر عربی دنیا سے، چاہے ان کی مادری زبان عربی ہو یا کوئی اور، ان سب کے لیے رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری رحمت ہی رحمت ثابت ہوئی. نور اور اجالا پھیلا ہر جگہ پر، آپ اس کا مشاہدہ کر سکتے ہیں کہ نور کیسے پھیلا. ایمان اور عقیدے کے مسئلے میں صرف مکہ مکرمہ کی یہ حالت تھی کہ آپ کی جب بعثت ہوئی اس وقت وہاں 360 سے زیادہ بتوں کی پوجا اور پرستش کی جاتی. گویا مکے کے لوگوں کا اپنا یہ عقیدہ تھا ہر آنے والی صبح ایک نئے خدا کی تلاش وہ کیا کرتے تھے کہ اس کی پوجا اور پرستش کی جائے. یہ ان کے ایمان اور عقیدے کا مسئلہ تھا، اور اسی طرح سے ان کے اپنے اعمال معاملات. وہاں پر ایک اصول تھا جس کو ہم کہتے ہیں مائنڈ از رائٹ، کہ جو جس کی طاقت ہے سب کچھ اسی کا ہے، اور اسی کی بنیاد پر قبیلوں کی جنگ، مختلف قسم کی برادریوں کی لڑائیاں اسی بنیاد پر وہاں پر ہوا کرتی تھی. اور انسانوں کے ساتھ انہوں نے اس طرح سے تقسیم در تقسیم کی ہوئی تھی کہ اسی بنیاد پر کہ کون کس قبیلے اور کس بیک گراؤنڈ سے اس کا تعلق ہے، کسی کے شرف اور اعزاز کے لیے وہی دیکھا جاتا. یہ نہیں کہ وہ اخلاق میں، سیرت میں، کردار میں کس طرح کا ہے، وہ نہیں، بلکہ یہ دیکھا جاتا کہ اس کی برادری کون سی ہے، اس کا خاندان اور رشتہ کون سا ہے. عورت کا حق وہاں پر کچھ اس طرح سے تھا کہ ہم اگر عرف عام میں کہیں تو جانوروں کے جو حقوق ہوتے ہیں اس سے بھی زیادہ گئی گزری حالت عورتوں کی تھی. بعض قبیلوں کے اندر کچھ ایسا رسم و رواج تھا کہ وہ لوگ زندہ جو بچی پیدا ہوتی تو اس کے سامنے دو آپشن ہوتے قرآن مجید کے مطابق، وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ يَتَوَارَى مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءِ مَا بُشِّرَ بِهِ أَيُمْسِكُهُ عَلَىٰ هُونٍ أَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ أَلَا سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ. وہ دو آپشن ہوتے، بیٹی پیدا ہوتی اور وہ گھر میں اس کی خوشخبری سنائی جاتی تو یہ اس کو خوشخبری کے طور پر نہیں لیا کرتے تھے، بلکہ اتنے سیریس ہو جایا کرتے کہ ان کے سامنے دو ہی اختیار ہوتے، یا تو اپنی بیٹی کو اپنے ہاتھ سے زمین میں گڑا کھود کر دفن کر دیا، یعنی ذلت اور رسوائی کے ساتھ اب آ گئی ہے ایک مصیبت تو کسی طرح میں اس کی پرورش کر لوں. اسی کے لیے کہا گیا وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، کل قیامت کے دن ان زندہ دفن کی جانے والی بیٹیوں سے پوچھا جائے گا کہ بتاؤ تمہیں کس جرم کے بس زندہ دفن کیا گیا. فیصلہ تو اللہ کا تھا جو رب العالمین ہے، جو احکم الحاکمین ہے، مگر تمہیں کیوں دفن کیا گیا؟ یہ عرب کلچر تھا. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے تو اب آپ دیکھیے، یہ ہیں وہ تاریکیاں جس کو آپ کی آمد کی برکت سے جو تاریکیاں دور ہوئی. آپ نے تمام انبیاء کرام کے طریقے کے مطابق
अपनी दावत का आगाज गोया स्टार्टिंग पॉइंट और जो अहम नुक्ता था तमाम अंबिया इकराम का वो ये था या कौम अब्दुल्लाह मालकुम मिन इलाहिन गैरु, तुम एक अल्लाह वहदहु ला शरीक की इबादत करो, तुम्हारी पेशानी इतनी मुकद्दस और मोहतरम है किसी और के आगे ये नहीं झुक सकती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को ईमान और अकीदे की तरफ दावत दी और उनकी जो ईमानियात में गलतियां थी उसको दूर फरमाया और फिर उसके बाद में जो मुआमलात अखलाकियात वगैरह थे उसकी बहुत तफसील है, मगर सिर्फ कुरान करीम की एक आयत जहन में रखिए, इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, आज के बाद किसी को किसी दूसरे शख्स पर रंग की वजह से, बिरादरी की वजह से, खानदान या जोग्राफिया या पसे मंजर की वजह से कोई अफजलियत, कोई फौकियत, कोई बर्तरी नहीं होगी। अगर बर्तरी होगी तो पर्सनल आपके कैरेक्टर अखलाक सीरत की बुनियाद पर होगी, इसी की बुनियाद पर कोई ऊपर भी हो सकता है और इसी की बुनियाद पर कोई नीचे भी हो सकता है। तो देखा यह जाएगा कि सीरत और किरदार में कौन ज्यादा आगे, अखलाकियात और दूसरी चीजों के अंदर जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी से फायदा हुआ, जैसे भी लड़कियों की बात हुई मगर आपकी तालीमात से नूर कैसे फैला, आपने लड़की की पैदाइश को माँ बाप के लिए जन्नत में जाने का जरिया बताया। अगर किसी के हाथ तीन लड़कियां हो, उनकी सही तरबियत करे और सही जगह पर उसकी शादी करे तो जन्नत में जाने उसका गोया के यकीनी हो जाता है, यानी वो लड़की जिसको जिंदा दफन किया जाता था आपने उसे गोया के जन्नत के टिकट के तौर पर पेश की कि लड़की ये रहमत बनकर आती है, जन्नत की चाबी बनकर आती है, अगर माँ बाप उसकी सही तरबियत करें और सही जगह उसकी शादी करें तो उसके लिए गोया के ये मुकाम बुलंद रखा गया। किसी ने पूछा मजलिस में, यार अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या किसी के हाँ दो लड़कियां हों और वो उनकी सही तरबियत करें तो क्या उसके लिए भी ये ऑनर और एजाज होगा? तो आपने फरमाया होगा उसके लिए। और एक सहाबी हसरत रह गई कि मैं भी अगर पूछ लेता, उन्होंने पूछा नहीं कि उन्होंने ये कहा अगर किसी के यहाँ एक लड़की हो तो क्या उसके लिए भी ये मुकाम होगा? वो कहते हैं मुझे यकीन है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हाँ ये मुकाम उसके लिए भी। तो लड़की का मुकाम कहाँ से कहाँ आपने पहुंचाया? आप तशरीफ फरमाए घर में, हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा तशरीफ ला रही है, हालांकि शादी के बाद माँ बाप की जिम्मेदारी नहीं होती मगर वो जब तशरीफ ला रही है, हमारे नबी का मुकाम व मर्तबा कितना ऊंचा और आला है। जब वो आई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर अपनी बेटी का इस्तकबाल करके अपनी जगह बिठा रहे, उनका माथा चूमते हुए गया। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि लड़की का मुकाम क्या होता है, लड़की की शादी के बाद भी उसके लिए एहतराम और इज्जत किस दर्जे की होनी चाहिए। और हमें जो कहा गया वत्तकुल्लाह अल्लज़ी तसाअलूना बिही वल अरहाम, कल कियामत के दिन इन रिश्तों के बारे में, यानी बेटी के बारे में, बीवी के बारे में, बहन के बारे में, माँ के बारे में हमसे पूछा जाने वाला, हमने कहां तक उनके हुकूक को समझा और अदा किया। यह है नूर जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात का असर लड़कियों के अंदर या ख्वातीन के हल्के में देखा और महसूस किया जाने लगा। और फिर उसके बाद हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ताकीद फरमाई, जो आपकी आखिरी जो ताकीद है, जो नसीहतें हैं, उनमें से एक वस्तौसु बिन्निसाई खैरा, कि तुम ख्वातीन के साथ हुस्न सुलूक इतना ज्यादा, अच्छा बर्ताव, अच्छे अखलाक का मुजाहरा इतना ज्यादा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो यहाँ तक फरमाया खैरुकुम लिअहलिकुम व अना खैरुकुम लिअहली, तुम में बेहतरीन आदमी कौन है? जिसकी मस्जिद वाले तारीफ करें? नहीं। कम्युनिटी वाले तारीफ करें? नहीं। बाहर की दुनिया वाले तारीफ करें? नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम में बेहतरीन आदमी वो है जिसके अखलाक और सीरत की गवाही उसकी अपनी बीवी की तरफ से मिलनी चाहिए, बाकी सारी गवाहियां दूसरे दर्जे में रखी जाएंगी, पहली शहादत खुद अपनी बीवी की तरफ से मिलनी चाहिए। कहां वो लड़की
जिसको जिंदा दफन किया जाता था, और कहां उसका ये मुकाम कि उसकी शहादत के बगैर बाहर वाले मेरी चाहे जितनी ही तारीफ कर लें वो तारीफ काबिले कबूल नहीं हो सकती। और उस वक्त तक काबिले कबूल नहीं हो सकती जब तक कि शहादत खुद बीवी की तरफ से ना मिले। तो अब आप सोचिए कि इस्लाम ने कहां से उसके रुतबे को बुलंद किया और कहां पहुंचाया। इसी तरह मामला कारोबार और लेन देन, तो वहां पर जो अंदाज और कल्चर था उस दुनिया में, उसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरीके से तब्दील फरमाया, यह है असल में नूर, यह है असल में आपकी आमद की बरकत जो हर इंसानी गोशे में महसूस की गई। अब उसके बाद क्या हुआ, सहाबाए किराम अल्लाह ताला ने जो उन्हें गैर मामूली कामयाबी और फुतूहात से नवाजा, ये किस लिए था कि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने के बाद इसी दर्जे की मोहब्बत का अमली तौर पर मुजाहरा किया, यानी उनकी अमली जो जिंदगी है, प्रैक्टिकल जो लाइफ है, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की अमली शक्ल थी। इसीलिए अल्लाह ताला ने वो बरकतों से नवाजा, क्योंकि जो अल्लाह ने फरमाया कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिउनी, इस लफ्ज़ पर आप जरा गौर कीजिए, फत्तबिउनी, कि अल्लाह ताला से हम सबको मोहब्बत का दावा है, लेकिन इसका अमली सबूत चाहिए, प्रूफ, एविडेंस चाहिए, और वो सबूत क्या होता है, इत्तेबा। इत्तेबा कहते हैं किसी के नक्शे कदम पर चलना, किसी को फॉलो करना, किसी की बात पर अमल करना, ये हमें हुक्म दिया गया। और ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुया इत्तेबा हमारे लिए कोई इख्तियार नहीं, ऑप्शनल, कि चाहे तो आप चले और ना चाहे तो ना चले, बल्कि हम सब के लिए जरूरी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को अपनाएं। वमा आताकुमुर रसूल फखुदू वमा नहाकुम अनहु फंतहू, जो कुछ वचन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तुम्हें मिले एज इट इज उसको कबूल करो, और जिन चीजों से मना किया गया उससे तुम बाज आ जाओ। यह कुरान करीम का हुक्म है, वरना मेरा अमल, मेरी इबादत उस वक्त तक काबिल कबूल नहीं हो सकती जब तक वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक ना हो। जैसे कि फरमाया गया, इस आयत को खास तौर पर जहन में रखिए, सूरह मोहम्मद की आयत 33, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व ला तुबतिलू अमालकुम, या ईमान वालों तुम अल्लाह की इताअत करो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो, अपने आमाल को जाया ना करो, यानी बातिल, बर्बाद ना करो, नल एंड वाइट समझा जाएगा वो अमल, वो प्रैक्टिस जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान और आपकी सुन्नत के मुताबिक ना हो। सिर्फ नियत की वजह से काम काबिले कबूल नहीं होगा जब तक कि वो एक्शन भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक ना हो। इन हिदायत की रोशनी में देखिए कि सहाबाए किराम ने क्या किया, क्यों उनको इतनी गैर मामूली कामयाबी हुई कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत की जो पूरी जो जिंदगी मिली वो सिर्फ 23 साल की थी, और 13 साल मक्के मुकर्रमा में और 10 साल मदीने मुनव्वरा में बतौर नबी के आज रहे। 23 साल अरसे में इस्लाम कहां से शुरू हुआ और कहां तक फैलता चला गया। फिर उसके बाद में हजरत उमर रजी अल्लाह अनु के जमाने में तो हुदूद इस्लामी, रियासत इस्लामी इतना वसी व अरीज हिस्से तक वो फैल चुकी थी कि वहां तक जाना मुश्किल हो रहा था। क्यों ये कामयाबी, किस तरह से ये कामयाबी मिली? ये कामयाबी मिली इस बुनियाद पर कि सहाबाए किराम ने नबी को अपने लिए उस्वा बनाया, आपके फरामीन प्रैक्टिकल जिंदगी में उन्होंने उसको इंप्लीमेंट किया, अल्लाह ताला ने ये बरकत अता फरमाई कि दूर दूर तक इस्लामी रियासत फैलती चली गई। और सहाबा का अंदाज क्या था, क्योंकि नबी जिनको उस्वा बनाकर भेजा गया, उस्वा, नमूना, मॉडल किसको बनाया गया, लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाही उस्वतुन हसना लिमन काना यरजुल्लाह वल यौमल आखिर व ज़करल्लाह कथीरा, तुम्हारे लिए नमूना, एग्जाम्पल, मॉडल कौन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या मतलब उसका, एग्जाम्पल का मतलब क्या होता है, नमूने का मतलब क्या है, मेरी कोई इबादत उस वक्त तक काबिल कबूल नहीं हो सकती जब तक कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म और आपकी तालीमात के मुताबिक ना हो।
مثلا میں وضو کرنے کے لیے جاؤں, ایک بالٹی پانی میں اپنے اوپر ڈال لوں تو کیا وہ وضو ہوگا؟ نہیں ہوگا. اس لیے کہ وضو عبادت, اور عبادت میں اپنی مرضی سے نہیں کر سکتا. عبادت کے لیے ضروری ہے کہ سنت میرے سامنے ہو, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نمونہ ہے. تو مجھے سیکھنا پڑے گا, معلوم کرنا پڑے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کا طریقہ کیا تھا اور آپ نے کیا طریقہ بتایا. اسی وقت اگر میں چاہے ایک جگ پانی استعمال کروں سنت کے مطابق, وہ وضو ہو جائے گا. لیکن اگر سنت کو چھوڑ دوں, پوری بالٹی بھی میں استعمال کروں گا, تو وہ وضو نہیں کہلائے. اور اسی طرح سے نماز کے لیے میں جب آؤں تو وہی چیز میرے سامنے ہونی چاہیے, اور جب مسجد کے بعد گھر میں میں چلا جاؤں تو کیا وہ سنت سے رشتہ ختم ہو جائے میرا؟ یہ وہ فیلیئر ہے جس میں بہت سارے لوگ مبتلا ہوئے. وہ اس طرح کے مسجد میں آپ نے دیکھا ہوگا, عام طور پر لوگ گفتگو کرتے ہیں, میں آپ بہت سارے لوگ گفتگو کرتے ہیں, مغرب کے بعد کتنی رکعت سنت ہے بولتے ہیں, یا ظہر کے بعد سنت کتنی پڑھنی چاہیے, فجر سے پہلے کتنی رکعت سنت پڑھنی چاہیے. بہت اچھا جذبہ ہے, قابل قدر کہ نماز کے مسئلے میں ہم سنت معلوم کر رہے ہیں. لیکن وہی آدمی جو مسجد میں اتنی قوت کے ساتھ بات کر رہا تھا کہ سنت کے مطابق کتنی رکعت مغرب کے بعد ادا کرنی چاہیے, جب وہ گھر میں چلا جاتا ہے کیا وہ سوال کرتا ہے کہ سنت کے مطابق بطور شوہر کے مجھے گھر میں کیسے زندگی گزارنی؟ کیا وہ یہ پوچھتا ہے کہ سنت کے مطابق میرے بچوں کے ساتھ میرا سلوک کیسے ہونا چاہیے؟ اسی طرح کیا مسلم خاتون کبھی یہ سوال کرتی ہے کہ سنت کے مطابق ایک مسلم خاتون کی ذمہ داری کیا ہے اپنے شوہر کے بارے میں, یا والدین بچوں کے سلسلے میں اور اولاد والدین کے سلسلے میں یہ بات کرتی ہے کہ سنت کے مطابق مجھے ماں باپ کے ساتھ کیسے معاملہ اور برتاؤ کرنا چاہیے؟ یا والدین کبھی یہ گفتگو کرتے ہیں کہ سنت کے مطابق بچوں کے ساتھ کس طرح سے سلوک کرنا چاہیے؟ یا رشتہ داروں کے ساتھ سنت مجھے کیا سبق دے رہی ہے کہ رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کا معاملہ کیسے ہونا چاہیے؟ ویسے محبت تو ہر ایک کا وہ ہر ایک دعویٰ کر رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مجھے محبت ہے, لیکن یہ محبت کیسی محبت ہے کہ مسجد میں جو آدمی اتنی قوت کے ساتھ گفتگو کرتا ہے, گھر جاتا ہے, خاندانی مسائل ہیں, بیوی بچوں سے تعلقات, وہاں پر وہ سنت کیوں نہیں یاد کرتا؟ یا اسی طرح ایک آدمی مسجد سے فارغ ہو کر اپنی دکان پر چلا جاتا ہے کاروبار کے لیے, بزنس کے لیے یا کمانے کے لیے. کتنے لوگوں کو آپ نے کہتے ہوئے سنا ہوگا کہ سنت کے مطابق کاروبار کیسے کرنا چاہیے؟ ایک تاجر کے لیے مسنون طریقہ کیا ہے؟ دولت کمانے کا ہمیں کیا طریقہ بتایا گیا اور کن راہوں سے ہمیں روک دیا گیا؟ کیا یہ حقیقت نہیں ہے ہم سب کئی ایسے مسائل ہیں کمائی کے بارے میں جانتے ہیں کہ یہ خلاف سنت, ہمارا علم ہے کہ یہ حرام ذریعہ ہے, ہم یہ معلوم ہمیں یہ معلوم ہے کہ یہ چیز درست نہیں ہے, مگر اس کے باوجود ہم کماتے وقت سنت اور حکم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پامالی اور خلاف ورزی کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ بہت سے لوگوں کو معلوم ہے کہ اس طرح سے دولت کمانا حرام ہے, ناجائز ہے. میں برٹش لا نہیں کہہ رہا ہوں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ورزی, مگر اس کے باوجود کس دیدہ دلیری کے ساتھ کمانے والا بھی کماتا ہے, میرا مقصد تو دولت کمانا ہے, چاہے کسی بھی طرح سے ہو, ذریعہ آمدنی مت دیکھو, یہ دیکھو کہ دولت آتی کیسے, اور ماں باپ بھی اس کو قبول کر رہے ہیں یہ جانتے ہوئے کہ ہمارے بچے کہاں سے کما رہے ہیں, کہاں سے لا رہے ہیں پیسہ, مگر اس کے باوجود وہ کہتے ہیں جس طرح سے بھی آئے لے لو. اگر یہ ہمارا نمونہ ہوا تو پھر محبت رسول کہاں ہو؟ گویا میں یہ کہنا چاہتا ہوں اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ سے مجھے بڑی محبت, بڑی عقیدت ہے, مگر مسجد کے اندر سے تجارت کے لیے جاؤں, کاروبار کے لیے جاؤں, تو میں سنت کی جو تعلیمات ہیں اس پر عمل نہیں کروں گا, بلکہ دیکھوں گا کہ مارکیٹ میں کیسے دولت کمائی جاتی ہے, چاہے وہ غلط ہو اسی طرح سے میں کروں گا. یا اسی طرح جب گھر جاتا ہوں تو میں یہ نہیں معلوم کرتا کہ بی بی کے ساتھ میرا سلوک کیا ہونا چاہیے. کیا اسی شہر میں, میں بہت لمبی چوڑی بات نہیں اسی شہر کی بات کر رہا ہوں, کیا اسی شہر میں یہ حقیقت نہیں ہے
कुछ ऐसे रिश्ते हैं छह छह साल से, सात साल हो गए, मुअल्लका बनाकर रखा है बीवियों को, औरतों को, ना उन्हें हम जायज हक देने के लिए तैयार, ना तलाक देकर उनको फारिग करने के लिए तैयार है। कहते हैं रिवेंज लेंगे, इंतकाम लेंगे। तो कुरान क्या कह रहा है और हमारा किरदार क्या कह रहा है? और बेटी की पैदाइश, कितने लोगों को आपने भी सुना होगा कि बेटे की पैदाइश लड्डू तकसीम करते हैं, और बेटी की पैदाइश बहुत सी खवातीन कहती हैं अल्लाह की मर्जी, यानी बेटे की पैदाइश आपकी मर्जी, और बेटी की पैदाइश अगर हो गई अल्लाह की मर्जी, अब क्या करते हैं? तो जमाने जाहिलियत का जो तसव्वुर था, जिसको हम कहते हैं डार्क एजेस, अंधेरा जाहिलियत का, वो हमारे दौरान इस वक्त भी मौजूद है या नहीं है? कितने ऐसे मुसलमान घराने हैं जो लड़की की पैदाइश पर खुशी का इजहार करते हैं, इल्ला माशा, वरना आमतौर पर लोग अफसोस का इजहार करते हैं लड़की की पैदाइश के मौके पर। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन्होंने नई नवेली दुल्हन, नई दुल्हन वो आई थी एक शादी की कंप्लेन लेकर, अगर हमारे बहुत से हमारे मौजसीन उसको समझे इस वाकये को, जो सही तरीके सही हदीस के साथ मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और असल इसकी सही बुखारी के अंदर, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक नई दुल्हन वो शिकायत लेकर आई। क्या शिकायत थी? आज की इस्तेलाह में वो फोर्स मैरिज का केस था, जबरदस्ती की शादी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उसने कहा कि मेरी शादी मेरे बाप ने ऐसी जगह की है जो मैं पसंद नहीं करती, तो आपने डांट कर उसको भेज दिया वापस, क्या जहां भी कर दी गई उसके साथ गुजारा तुम कर लो? नहीं, आपको अल्लाह ने रहमतुल आलमीन बनाकर भेजा। इसीलिए वो दुल्हन अपने माँ बाप के पास नहीं बल्कि नबी करीम की बारगाह में हाजिर हुई थी, क्योंकि वो जानती थी कि मुझे इंसाफ यहां से मिल सकता है। और जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका केस सुना तो कहा, अब भी तुम्हें इख्तियार है कि जो शादी तुम्हारी मर्जी के बगैर कर दी गई इसको खत्म कर दिया जाए, जिसको कहते हैं फस्खे निकाह, डिसॉल्वेशन ऑफ मैरिज। ये उसके बारे में वहां पर ये बात कही, तंसीखे निकाह। उसके बाद उसने कहा कि अब तो मैं गुजारा उसके साथ कर लूंगी क्योंकि बाप ने कर दी है शादी, मगर मैं चाहती थी एक ऐसा कानून बन जाए मेरे बाद कोई बेटी पर इस तरह की जुल्म और ज्यादती ना कर सके। अब कानून बन गया, ठीक, लेकिन इस हदीस के मुताबिक जरा इर्द गिर्द को भी देख लीजिए, क्या वाकई हम इस पर अमल करते हैं शादी के मौके पर? क्या वाकई लड़की को यह हक देते हैं जो शरीयत ने उसको हक दिया है, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको हक दिया है? अगर सुलूक के मसले में भी नहीं, तलाक के मसले में भी नहीं, शादी के मसले में भी नहीं, तो फिर आप बताइए कि हमें किस तरह की मोहब्बत है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ? इस पर सिर्फ हमें दोबारा से चेक करने की जरूरत है। और सहाबाए किराम रज़ी अल्लाहु अन्हु, उनकी जो कामयाबी हुई उस कामयाबी के पीछे यही बात थी कि जो कुछ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस पर उन्होंने एज इट इज अमल करके बताया। नबी का रुतबा तो इतना ऊंचा, मैं आप सारे उलमा मिलकर क्या रुतबा बयान करेंगे? इसलिए कि अल्लाह ताला ने आपको सैयदुल मुरसलीन बनाया, आपको खातमुन नबीयीन बनाया, आपके लिए वरफअना लका ज़िक्रक कहा गया, आपके लिए इन्ना आतैना कल कौसर, यानी सिर्फ दुनिया में नहीं आखिरत में भी आपका मुकाम बहुत ऊंचा होगा। आपको यह हक दिया गया कि वहां पर आप शफाअत करेंगे जहां बड़े बड़े अंबियाए किराम पीछे हट रहे होंगे। बड़े बड़े अंबियाए किराम कहेंगे नफसी नफसी, आज का दिन मुझे अपनी पड़ी हुई है, मैं अगर बच गया तो बस काफी है, हिम्मत नहीं है कि मैं जाकर किसी की सिफारिश या रिकमेंडेशन करूं। उस मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे उम्मती उम्मती, जहां और अंबिया, अंबिया का दर्जा बहुत ऊंचा है लेकिन वो सिचुएशन कुछ ऐसी होगी, सब पीछे हट रहे होंगे अपने आप को बचाने के लिए, और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से उस नाजुक मौके पर उम्मती उम्मती का लफ्ज निकल रहा हो। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाम दुनिया में भी बहुत ऊंचा और आला, और कियामत तक ऊंचा और आला रहेगा, आखिरत में भी बहुत ऊंचा और आला हो, मगर
मैं और आप बतौर उम्मती के कहां ठहरे हुए हैं, यह हमें गौर करने की जरूरत है। सहाबाए किराम उन्होंने अमली जिंदगियों में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने सामने रखा, उनका अंदाज क्या हुआ करता था, क्योंकि बाज़ औक़ात लोग आमतौर पर बहस करते हैं ना कि इसमें खराबी क्या है। अगर हम अपनी तरफ से कोई काम करें तो हमारा अजीब सा आर्ग्यूमेंट होता है कि जो काम करने का हुक्म दिया गया वो करने के लिए मैं तैयार नहीं, और जिसका कोई हुक्म नहीं दिया गया वो मैं करना चाहता हूँ। फिर भी उबे रसूल सहाबाए किराम का अंदाज देखिए उनका क्या था। एक मौके पर एक मिसाल में दे रहा हूँ बात को समझने के लिए, हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हुमा बड़े मशहूर सहाबी हैं, बल्कि इनको कहा जाता है सैदाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर ने एक मौके पर देखा कि एक साहब छींकने के बाद उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, छींकने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह के साथ उन्होंने वस्सलामु अला रसूलिल्लाह ये इजाफा किया। अब वस्सलामु अला रसूलिल्लाह कहना कोई गलत नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम इसकी बड़ी अहमियत, इसका बड़ा मुकाम है। हत्ता कि हदीस सही में तो यहाँ तक आ गया मन सल्ला अलैहि वाहिदतन सल्लल्लाहु अलैहि अशरा, जो एक बार दरूद पढ़ेगा अल्लाह की तरफ से उस पर 10 रहमतें नाजिल की जाएंगी। बहुत ऊंचा मुकाम दरूद पढ़ने वाले का भी और दरूद का भी, मगर हर चीज का मौका महल। तो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाहु अन्हु ने टोका कहा नहीं, यहाँ हमें हुक्म दिया गया अल्हम्दुलिल्लाह कहने का, तुमने वस्सलाम अला रसूलिल्लाह का इजाफा कर दिया, तो क्या उसने गलत किया था कुछ? सलाम पढ़ना कोई गलत नहीं, मगर मौका गलत था। छींकने के बाद हमें अल्हम्दुलिल्लाह की तालीम दी गई, तुमने ये ज्यादा क्यों किया? तो सहाबा का अंदाज इस तरह का हुआ करता था, क्योंकि वो जानते थे मन अमिल अमलन लैस अलैहि अमरुना फहुव रद्द, कोई ऐसा काम करोगे जिसका हमने हुक्म नहीं दिया वो काम रद्द कर दिया जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा। क्योंकि अल्लाह ने फरमाया वला तुबतिलु अमालकुम, अपनी मेहनत कोशिश और अपनी जो जिद्दोजहद है उसको जाए और वेस्ट ना करो, क्योंकि वो काम उसी वक्त मकबूल होगा जब वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक होगा। तो यहाँ गुफ्तगू का खुलासा ये है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी नूर ही नूर है, रहमत है, बरकत है, बाईस उजाला है, मगर अमली जिंदगियों में उसको अपनाने की जरूरत है। जैसे सहाबाए किराम ने अपनी अमली जिंदगी उसमें अपनाया, यानी सुबह कैसे उठे हम बिस्तर से, उस वक्त से लेकर रात बिस्तर पर जाने तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात मेरे साथ साथ चले। मस्जिद में जैसे बहस की जाती है सुन्नत के मसले पर, घर में भी वैसे ही बहस करें, तिजारत में भी वैसे ही बहस करें, और दीगर जो चीज़ें हैं जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले शोबे वहाँ पर भी ऐसे ही गुफ्तगू करें कि क्या मैं सुन्नत के मुताबिक कमा रहा हूँ, क्या मेरा सलूक बीबी के साथ सुन्नत के मुताबिक है, क्या वालिदैन या औलाद के साथ मेरे मुआमला सुन्नत के मुताबिक चल रहे हैं। अगर कहीं कोई कमजोरी है तो उसको दूर करने की जरूरत है, वरना हम सिर्फ जबान से सुन्नत की बात तो करेंगे मगर जब तक अमली तौर पर वो सुन्नत की महक महसूस न की जाए उस वक्त तक हमें कामयाबी नहीं मिल सकती। मैं दुआ को हूँ कि अल्लाह ताला हमें कुरान सुन्नत की तालीमात को समझने और उसके मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और शुक्रगुजार हूँ हमारे मुंतजमीन का और ख़ास तौर पर बिरादर ग्रामी माशाअल्लाह अब्दुल्गफ्फार साहब का कि उन्होंने मुझे मदऊ किया। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।